Mr. Anish ji, please pick up the call. Mr. Anish ji, please pick up the call. तो हेलो गाइस, ये रिंगटोन आपको कैसा लगा? अगर आपको भी आपका नाम का रिंगटोन बनवाना है तो कमेंट करें एंड लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और नोटिफिकेशन ऑल पर कर लें कि अगर हम कोई सा भी रिंगटोन डालें तो आपके पास नोटिफिकेशन चल जाए। अगर आपको कोई से भी नाम का रिंगटोन बनवाना है तो कमेंट करें। अगर जैसा भी आपको रिंगटोन बनवाना होगा वैसा कमेंट करें। रिंगटोन हमारी तरफ से बनाकर आपको हमारे चैनल पर वीडियो अपलोड कर दिया जाएगा। अगर आपको रिंगटोन बनवाना है तो कमेंट करें ज़रूर। चलो भाई।